फ्रेंड्स, मेरे और एक ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज आए हम चिड़ियाघर घूमने के लिए। इधर ये पूरा टिकट काउंटर है। टिकट ले लिया हम लोगों ने। दो टिकट है। ये 70 रुपीज़ का 1 टिकट है। और हम दोनों लोग जा रहे हैं घूमने के लिए। ये यहाँ पे सिक्योरिटी चेकिंग होता है। ये लोगों का सिक्योरिटी सिस्टम है, पूरा चेक होता है। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा, मैं आपको आगे दिखाता हूँ पूरा क्या क्या है। इधर यहाँ पे साइकिल भी मिलता है घूमने के लिए, स्कूटी भी है। ये साइकिल का प्राइस 25 रुपीज़ है। इधर ये बंदर उधर बैठा है। ये मुँह ऊपर उधर करके बैठा हुआ है। ये अंदर का पूरा नज़ारा है। ये इधर भी है। ये अंदर का पूरा नज़ारा है। ये इधर भी है। हाँ है इधर। ये आगे आगे सब हम लोग जा रहे हैं। क्या क्या होता है, क्या क्या है।
इधर एग्जिट है। ये पूरा 5 किलोमीटर में है ऐसा भैया बता रहे हैं। और आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है, फिर आपको भी दिखाते हैं।
आप लोग देख सकते हो इधर ये इतना पूरा पूरा राउंड है, इसमें से होगा भी तो एक ही होगा और वो भी दिखाई नहीं दे रहा है। कहीं भी नजर नहीं आ रहा है। ये भैया हम लोगों का थोड़ा हेल्प किया, बताया इधर से नहीं इधर से जाना है, नहीं तो हम लोग 2 किलोमीटर घूमता आना है में पैदल ही। ठीक है।